हेलो दोस्तों, आज हम सब जानेंगे थियोफाइलिन और इटोफाइलिन टैबलेट के बारे में। इसका ब्रांड नाम डेरिफाइलिन है। यह 77 mg और 150 mg और 300 mg के फॉर्म में भी आता है। ये इंजेक्शन फॉर्म में भी आता है। दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे डेरिफाइलिन टैबलेट के बारे में। यदि दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, आज हम बताएंगे डेरिफाइलिन का उपयोग किस रोग में किया जाता है। अस्थमा, सांस फूलने पर, COPD, ब्रोंको स्पास, ब्रोंकाइटिस, हूजिंग और लंग इन्फेक्शन में यह टैबलेट दिया जाता है। जब व्यक्ति की सांस फूलने लगता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो डेरिफाइलिन टैबलेट दिया जाता है। लंबे समय से खांसी आ रही है तो डेरिफाइलिन दिया जाता है। दोस्तों, इसके कुछ डोज हैं इस प्रकार। तो दोस्तों, पेशेंट के कंडीशन पर निर्भर करता है। जैसे तो ये 77 मिलीग्राम में फॉर्म में आता है, 150 मिलीग्राम फॉर्म में आता है और 300 आता है। तो दोस्तों, ये कंडीशन पेशेंट के पर निर्भर करता है। दोस्तों, इसका जो नॉर्मली डोज है एडल्ट का, वो दिन में 2 बार या 3 बार भी दिया जा सकता है। दोस्तों, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, तो हम जानते हैं आज इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है। इंक्रीज हार्ट बीट। दोस्तों, व्यक्ति का हार्ट बीट का बढ़ना, इसे टैकीकार्डिया भी कहते हैं। रेगुलर हार्ट बीट होना, डिजीनेस, चक्कर आना, स्टोमच अपसेट, पेट खराब होना, वॉमिटिंग होना और सर में दर्द होना, ऐसे भी कंडीशन आ सकते हैं।